सो हेलो एंड वेलकम बैक अगेन गाइस। कैसे हैं आप लोग। आज हमारे पास आया हुआ है एक होम थिएटर जो कि ऑन करने पर अजीब सा आवाज़ कर रहा है और यहाँ चल नहीं रहा है। तो ये देख सकते हैं फ्लो बीट्स का स्मॉल हीरा है ये। इसमें पीछे बटन दिया हुआ इसका और ये जैक है दूसरे टावर के लिए। 2 टावर होते हैं इस स्पीकर में और इसकी इस साइड पे दिया हुआ है ये कंट्रोलर। पहला वॉल्यूम, ट्रेबल, बेस सबका दिया है। ये जो आदमी जिसका है ये वो इस सबको खोल दिया था बनाने के चक्कर में, और वो बता रहा था कि जब वो ऑक्स केबल लगा रहा था तो अंदर घुस गया था पूरा, इसलिए खोला था। और ये दोनों हाई से इसका पावर केबल है जो पीछे होता है, उसने सामने डाल के लाया था मेरे पास लाते तक। ये इसका ब्लूटूथ मॉड्यूल है। ये वही होता है जिससे ब्लूटूथ कनेक्ट होता है और इससे हम जो आईडिया है उसको आगे पीछे कर सकते हैं। इसमें ऑक्स केबल, टीएफ वगैरह लगते हैं, मेमोरी कार्ड। देखो कितने सारे वायर हैं। चलो इसको फटाफट से अब ऑन करके देखते हैं कि इसका क्या कंडीशन है। और लाइट सप्लाई दे दिया था मैंने और ये इसका पावर बटन मिल नहीं रहेगा। इस कहाँ गया? हाँ ये रहा। इसको ऑन करते हैं। ये अजीब सा बज रहेगा इस सोने से। इसको कम करने पर भी कुछ कम नहीं हो रहा है, अप डाउन कुछ नहीं हो रहा है। तो मैंने बहुत कोशिश किया, मतलब बेस का होगा तो बेस को कम करता हूँ, ट्रैवल कम करता हूँ, कुछ भी कम नहीं हो रहा था, पूरा कंटिन्यू आ रहा था। और इसमें ब्लूटूथ मॉड्यूल में लाइट नहीं आ रहा था, उसका शायद वहीं से वायर टूटा हुआ था। मैंने उसको देखने की कोशिश की पर नहीं हुआ ऑन। तो अब इसको ओपन करते हैं, पहले इसको बंद कर लेते हैं। इसको मैंने पीछे से खोल लिया था और इसका जो भी है पीछे का मटेरियल वो नहीं निकल रहा था। ये अंदर से पहले एक बार दिखा देता हूँ। ये इसका बेस 8 इंची बेस है। ये बेस है, सबवूफर होता है तो ज़्यादा अच्छा होता है। आप जब भी ले तो सबवूफर वाला ले, इसमें लगे हुआ वो बेस है। ये देखो कितना, ये इसका ट्रांसफार्मर है, 12-0-12 का ट्रांसफार्मर होता है इसमें। तो यहाँ पर इसको मैं चेक कर रहा था, कहीं भी जला हुआ तो दिख नहीं रहा था और वायर इतने सारे थे कि कुछ दिख नहीं रहा था, बनाने में बहुत वो हो रहा था। तो मैंने इसका ब्लूटूथ नट सामने से उखाड़ लिया, ऐसे पकड़ के खींचा, पूरा अलग हो गया गाइस। क्या करता। और इसमें देखो कनेक्टर के लिए जगह दिए हुए हैं, ये पावर के लिए, ऑक्स के लिए और ये आउटपुट है, लेकिन इसमें सब चीज़ डायरेक्ट कर दिए थे। तो मैंने इसका पूरा वायर काट के बाहर निकाल लिया। और ये मैंने जब इसको बाहर निकाला था तो कुछ ऐसा था। ये इसका है एम्पलीफायर, इसमें बड़े बड़े 2 कैपेसिटर थे। और इसके साइड वाले जो कंट्रोलर मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था, इसको भी मैंने काट के अलग कर लिया था, चारों स्क्रू खोल करके। और इसमें एक चीज़ दिखाता हूँ गाइस, इसमें देखो इको का दिया हुआ है लेकिन इसमें वायर कनेक्ट ही नहीं हुआ है। बेस का नहीं है, इको का है, क्योंकि बेस काम करता है इसका, मतलब वो कंट्रोलर। तो चलो